फ्रेंड्स, आज जिस एप्लीकेशन की बात करने वाले इसमें आपको जो वॉलपेपर्स के अलावा जो रिंगटोन्स इस तरह जो है साउंड्स मैसेजेस साउंड्स रिंगटोन्स और भी बहुत सी चीज़ें आपको जो मिल जाते हैं वीडियो वॉलपेपर और HD 4K वॉलपेपर तमाम की तमाम चीज़ें इस एप्लीकेशन के अंदर आपको मौजूद है। अगर आप जो है बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त वॉलपेपर जो है अपने मोबाइल के ऊपर लगाना चाहते हो तो ये एप्लीकेशन बेस्ट है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको इतने ज़्यादा फ्री वॉलपेपर मिलते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। आपको जो है आला क्वालिटी 4K और फुल HD में और हर तरह के तो मैं आपको आगे जाके बताऊँगा और आप प्रूफ़ के साथ कि आप जो है हर तरह के वॉलपेपर इस एप्लीकेशन के ज़रिए हासिल कर सकते हो। तो आपने क्या करना है, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना है और इस तरह की और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को जो है ज़रूर सब्सक्राइब करना है। कमेंट सेक्शन में कोई भी सवाल पूछ सकते हो, कोई भी टॉपिक बता सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन जो है प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, इसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप आसानी के साथ इसको जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। तो ये एप्लीकेशन वर्क कैसे करती है, यहाँ पे आपको जो है मुख्तलिफ ऑप्शन मिल जाते हैं। मुख्तलिफ क्या है, बहुत ही ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको होम वाला ऑप्शन मिलता है। होम वाले ऑप्शन में आपको जो है न्यू लेटेस्ट जो है वॉलपेपर मिल जाते हैं। साथ में आपको कैटेगरीज मिलती हैं, उसके बजाय प्रीमियम मिलता है। प्रीमियम में आपको बाय करना पड़ता है या फिर कुछ वीडियोस देखनी पड़ती है जिसकी में आपको जो है अनलॉक करना पड़ता है वॉलपेपर को। ठीक है, कैटेगरी में आपको यहाँ पे देख सकते हो पबजी, जोकर, ब्लैक। अगर आप पबजी पे क्लिक करते हो, जो लोग पबजी लवर है, तो यहाँ पे आपको जो है पबजी के बहुत ही ज़्यादा वॉलपेपर मिल जाते हैं जो आप अपने मोबाइल के अंदर जो है सेट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो है पबजी के जो साउंड्स भी मिल जाते हैं, रिंगटोन मिल जाती है, इसके अलावा जो नोटिफिकेशन जो है वो भी मिल जाते हैं। बाद जो वीडियो वॉलपेपर मिल जाते हैं, पबजी की जो है वीडियो वॉलपेपर मिल जाते हैं। उसके बाद जो प्रीमियम में आपको जो है बाय करना पड़ता है या फिर कोई भी वीडियो देखनी पड़ती है, तो यहाँ पे आप वो भी देख के वीडियो वॉलपेपर भी लगा सकते हो। बैक आ जाते हैं और यहाँ पे आपको जो जोकर, ब्लैक और भी बहुत ज़्यादा कैटेगरीज मिल जाती हैं। आप यहाँ पे जो है चेक कर सकते हो। अगर 3 लाइन पे क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है वीडियो वॉलपेपर, रिंगटोन्स, नोटिफिकेशन साउंड और प्रीमियम पे भी मिल जाता है। अगर आप जो है वीडियो वॉलपेपर पे क्लिक करते हो तो ये जो है आपको वीडियो वॉलपेपर होते हैं जो आप अपने मोबाइल के अंदर सेट कर सकते हो। यहाँ पे आप किसी भी इसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप ऊपर ऊपर जो है आपको जो कुछ बैलेंस देना पड़ता है। बैलेंस जो ऊपर आप देख सकते हो, आपको मुकम्मल बैलेंस कितना है यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर आप इसको जो है सेट करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको जो है देखना पड़ेगा। अगर आपके पास बैलेंस नहीं है तो आप एक शॉर्ट मतलब 15 या 20 सेकंड की वीडियो होगी, आपको वो देखनी पड़ेगी। उसके बाद जो आप इसको जो है सेट कर सकते हो। इसी तरह अगर आप कैटेगरी की बात कर ले तो यहाँ पे वॉलपेपर वाले ऑप्शन पे आते हैं और यहाँ पे आपको कैटेगरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको जो है कलर के हिसाब से भी वॉलपेपर मिल जाते हैं। नीचे आपको जो है कैटेगरीज मिल जाती है जिसमें एनिमी जो है एनिमी वॉलपेपर भी मिल जाते हैं। एनिमी वॉलपेपर बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। अक्सर आपने जो है मेरे वीडियो में जो वॉलपेपर देखे होंगे, पिछली जो है वीडियो में आप मेरे वॉलपेपर देखते हो, तो ये तमाम के तमाम वॉलपेपर आपको इसी एप्लीकेशन से मैंने ये सेट किए हैं, आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। हर कैटेगरी की अगर मैं जो है मूवीज़ वाले बनाता हूँ तो वो भी यहाँ से मिल जाती है। क्योंकि ये एप्लीकेशन फ्री है तो आपको जो है 1 या 2 एड्स देखने को मिल सकते हैं, ज़्यादा एड्स देखने को नहीं मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हो 5 सेकंड का या 6 सेकंड का यहाँ पे आपको ऐड मिलेगा। आपने इसको जो है ऊपर से स्किप कर लेना है। स्किप करने के बाद यहाँ पे आप अगर आप जो है यहाँ पे आपको फ़नी मिल जाते हैं, म्यूज़िक मिल जाता है, नेचर, हर तरह के यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको बीच-बीच में बताएगा कि आप जो है प्रीमियम बाय कर लो, लेकिन आप ऊपर से क्रॉस फी से कट भी कर सकते हो। आपको प्रीमियम की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हर चीज़ यहाँ पे आपको फ्री वाली जो है बहुत ही ज़बरदस्त मिल रही है। अगर पीपल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको पीपल वाले जो है वॉलपेपर मिल जाते हैं। इसी तरह अगर आप म्यूज़िक वाले पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे कोई म्यूज़िकल जहाँ पे मिल जाती है, यहाँ पे देख सकते हो कितने खूबसूरत और बहुत ही ज़बरदस्त वॉलपेपर आपको मिल जाते हैं। ये एप्लीकेशन बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो, चेक कर सकते हो कि आप जो है सर्च भी कर सकते हो। कोई भी इससे मतलब कोई भी आपका फेवरेट वॉलपेपर आप यहाँ पे सर्च कर रहे हो तो यहाँ पे आपको मिल जाता है। रिंगटोन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे होम के ऑप्शन पे आपको रिंगटोन मिल जाती हैं। आप अपने मोबाइल के लिए कोई भी ज़बरदस्त यहाँ पे रिंगटोन जो है सेट कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपको जो है बहुत ही ज़्यादा कैटेगरीज़ मिल जाती हैं। यहाँ पे प्रीमियम आपको यहाँ रिंगटोन में भी आपको प्रीमियम मिल जाता है। आप यहाँ से इसको ट्राई कर सकते हो। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिए। इस तरह की और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को जो है ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस तरह का कंटेंट आपको जो इस चैनल पे मिलता रहता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।